ज्ञात सर्व व अज्ञात सर्व भगवान यम जो पालन करते निश्चित रूपे व्रत पालन करते हैं रक्षा कर भक्ति परम भगवान प्रसन्नता करें আমার বর্ষক 12 মাস 24 একাদশী বিশেষ করে মর মাসের আগে একাদশী অধিক লোকমান্য মতে হচ্ছে বড় একাদশী হচ্ছে ছোট একাদশী বড় একাদশী ছোট একাদশী কিছু নেই ভগবানকে প্রসন্নতা পাই নিজ সুপুত্র ত্যাগ করি কিছু নীতি নিয়ম ভিতরে রয়ে গোটে দিন ভালো চিন্তন করি তাকে ব্রত भगवान पर प्रश्नता सब समान प्रभु विचार कर चार मस चार एकादशी बड़ एकादशी আজ একাদশীর নাম হচ্ছে শনি গ্রহ সেই প্রথম নিষ্ঠার সহিত একাদশী ব্রত পালন করছেন তাঁকে চতুর্পার্শ্বে গোটে চিহ্ন শক্তি বলে রয়েছে কৌশ পাপ তাকে স্পর্শ করিপারে এই দিন বিশেষ করে একাদশী দিন সে পাপ অপুষ্ট ভগবান তাকে তৈরি করে সে অশান্ত হল ক্ষিধার্ত সে ଏକାଦଶୀ ପାଳନ କରୁଛନ୍ତି ଏପରିକି ବର୍ଣ୍ଣନା କରାଯାଇଛି ପୁରାଣରେ ଆଜ୍ଞା କୁହାଯାଇଛି ଭାତୃହତ୍ୟା ପିତୃହତ୍ୟା ମାତୃହତ୍ୟା ଗୋହତ୍ୟା ଏଇ ପ୍ରକାର କଲେ ଯେତେ ପାପ ହବ ହେଲେ ଏକାଦଶୀ ଦିନ ଅନ୍ନ ଭୋଜନ କରି ଏ ସମସ୍ତ ପାପ ତାକୁ ଭୋଗ କରିବ ଏ ଆମର ବାଣୀ ନୁହେଁ ପୁରାଣ ବାଣୀ ଏକାଦଶ୍ୟାନ୍ତ ଯୋଗେ ବିଷ୍ଣୁରୁଚିତ ହୁଏ ଅନୁରାଗ ଅଛି ବୈଦିକ ଶାସ୍ତ୍ର ପ୍ରତି ବିଶ୍ୱାସ ଅଛି ଭରସା ଅଛି ଆସ୍ଥା ଅଛି ସେମାନେ ଏ କଥାର ଗୁରୁତ୍ୱକୁ ଉପଲବ୍ଧି କରିବେ ସିଦ୍ଧାନ୍ତ
ଏମିତି ଲୋକ ଝଗଡ଼ା ଝାଡ଼ି କରି ଖାଉନାହାନ୍ତି, ଉପବାସ ରହିଯାଉଛନ୍ତି। ଉପବାସ ହୋଇଲେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ସେ ନିଜଳା କରୁଛନ୍ତି, କେତେ କିଛି ନ ଖାଇକି ପାଣି ବି ନ ପିଇବେ, କେତେ ଫଳମୂଳ ଖାଇକି ରହୁଛନ୍ତି, କେତେ ସିଜ କରି ଖାଉଛନ୍ତି, ଅନ୍ତତଃ ଅନ୍ନ ଖାଇବାକୁ ମନା କରାଯାଇଛି। ଅନ୍ନ ଖାଇ ଅନ୍ନ ଅଳ୍ପ ଅନ୍ନ ତ ଖାଇ ରୁଟି ଖାଇଲେ ଚଳିବ, ଏ ପ୍ରକାର କେତେ ଭାବୁଛନ୍ତି, ସେଇଟା ବି ନୁହେଁ, ରୁଟି ବି ଅନ୍ନ ଜାଣିବ, କାରଣ ନର୍ଥ ଇଣ୍ଡିଆ ଦେଖିଲେ ସେ ରୁଟି ତାଙ୍କର ଅନ୍ନ, ରୁଟି ତାଙ୍କର ଖାଦ୍ୟ, ଏଇଟା ଆମର ପ୍ରଧାନ ଖାଦ୍ୟ। ସେଥିରେ କ'ଣ ଖାଇବା, ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ସିଦ୍ଧ କରି ପାକ ସିଦ୍ଧ କରିବା ପାଇଁ କୁହାଯାଇଛି। କ'ଣ ସିଦ୍ଧ, ଅମୃତ ଭଣ୍ଡା, କଞ୍ଚା କଦଳୀ, ଏଇ ସବୁ ଫଳମୂଳ, ଯଦି କୌଣସି ସମର୍ଥନ କ୍ଷୀର ଖାଇବେ, ଛେନା ଖାଇବେ, ଦହି ଖାଇବେ, ମାଖନ, ଚିଜ୍ ବଟର, କେତେ କ'ଣ ଖାଇପାରିବେ, କାଜୁ ବାଦାମ ଖାଇପାରିବେ, ଭୂମି ଚଣା ବାଦାମ ବି ଆମେ ଖାଉ, କହିଛ କରିବାର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ କ'ଣ, ଅନ୍ତତଃ ସମୟ ମିଳିବା ଭଗବାନଙ୍କୁ ଚିନ୍ତନ କର, ଆହାରଟା ଶୁଦ୍ଧ ହେବ, ସଂଯମ ଆହାର, ସାତ୍ତ୍ୱିକ ଆହାର, ଆହାର ଶୁଦ୍ଧ, ସପ୍ତଶୁଦ୍ଧ, ସେଇଦିନ ଅନ୍ତର୍ଗତ ମନ ପ୍ରସନ୍ନ ରହିବ, ଭଗବାନଙ୍କୁ ସତ୍ସଙ୍ଗ କରିବ, ଭଗବାନଙ୍କୁ ଚିନ୍ତନ କରିବ, ଜୀବନସାରା କାମ କରୁଛେ, 15 ଦିନ କାମ କରୁଛେ, ଗୋଟିଏ ଦିନ ଭଗବାନଙ୍କ ପାଇଁ ଏ ବ୍ରତ ପାଳନ କରି ରହିବା ଦରକାର। ପ୍ରାୟ ଆମେ ବୁଝୁଛେ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ବ୍ରତ କେତେ ପ୍ରକାର ବ୍ରତ ଚାଲିଛି, ସବୁ 12 ମାସରେ ତିଆରି ବ୍ରତ, କିନ୍ତୁ ସବୁ ବ୍ରତ ଅପେକ୍ଷା ରାଜା ହେଉଛନ୍ତି ଏ ଭକ୍ତି ବର୍ଗ ବ୍ରତ, ଏଥିରେ ସମସ୍ତ କାମନା ବି ଚରିତ୍ର ହୋଇଯାଏ, ଏଥିରେ ମୁଖ୍ୟ କାମନା ମୁଖ୍ୟ ଫଳ ହେଉଛି ଭଗବାନ ପ୍ରସନ୍ନ ହୋଇଥାଏ, ଭଗବାନ ପ୍ରସନ୍ନ ହୁଅନ୍ତି, ଭଗବାନ ତାଙ୍କର ଭକ୍ତର ସମସ୍ତ ଇଚ୍ଛା ପୂର୍ଣ୍ଣ କରନ୍ତି। ଶ୍ରୀମଦ୍ ଭାଗବତ ନବସ୍କନ୍ଧରେ ଗୋଟେ ବଢ଼ିଆ ସୁନ୍ଦର ଉପାଖ୍ୟାନ ଦେଇଛନ୍ତି, ଅମ୍ବରୀଶ ମହାଞ୍ଚଳ ଜଣେ ମହାତ୍ମା ଥିଲେ, ମହାରାଜ ସଶାଗର ଧରିକରି ସମ୍ରାଟ କରି ସେ ଅମ୍ବରୀଶ ମହାଭାବ ସପ୍ତଦୀପ ମହିପରି ସପ୍ତଦୀପ ମହିପରି କରି ସେ ସପ୍ତଦୀପ ଆମର ଏଟା ଜମ୍ବୁଦୀପ ଆଜ୍ଞା, ଜମ୍ବୁଦୀପ ଉପହାର ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାରତବର୍ଷ, ସପ୍ତଦୀପ ଅଛି, ସପ୍ତଦୀପରେ ସପ୍ତ ସାଗର ଅଛି, ଆମ ଜଗତରେ ଲବଣ ସାଗର ଅଛି, ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ଦେଶରେ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ସାଗର ସବୁ ରହିଛି, ଇକ୍ୟୁ ସାଗର, ବୃଦ୍ଧ ସାଗର, ମଧୁ ସାଗର, ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ସାଗର, ଏ ସପ୍ତଦୀପରେ ମଧ୍ୟ ଥିଲେ, ମାନେ ଅଚଳାଚଳ ସପ୍ତଦୀପ ମାନେ ଅତୁ ଐଶ୍ୱର୍ଯ୍ୟର ଅଧିକାରୀ ଥିଲେ ସେ, ଇନ୍ଦ୍ର ମଧ୍ୟ ସରାହନା, ଇନ୍ଦ୍ର ମଧ୍ୟ ରଜି କରିବା ପାଇଁ ସମ୍ଭବ ନଥିଲେ, କେତେ ଜଣେ ଅନନ୍ୟ କୃଷ୍ଣ ହୋଇଥିଲେ, ଏତେ ଉଚ୍ଚ ପଦବୀରେ ଥାଇ ମଧ୍ୟ ହଜାର ହଜାର ରାଣୀ ତାଙ୍କର ଥିଲେ, ଲକ୍ଷାଧିକ କର୍ମଚାରୀ ତାଙ୍କର, ତାର ବ୍ରହ୍ମାଣ୍ଡ ସେ ରାଜ କରିଥିଲେ, ସେମାନେ ସେ ଅନନ୍ୟ ଭକ୍ତ ଥିଲେ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ। ସବୁଠୁ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ କଥା, ଆମେ ତ ନିଜର କର୍ମର କୌଣସି ଗୁରୁତ୍ୱ ଦେଉଛେ, କୌଣସି ମନ୍ଦିର କିଛି କିଛି ଜଳ କାହାକୁ ପକେଇ ଦେଉଛି, ଯାଅ ଦେଇ ପ୍ରୟାସ ସେ ନିଜେ କରୁନାହାନ୍ତି, ସେ ନିଜେ ଯାଆନ୍ତି, ନିଜେ ଝାଡ଼ୁ କରନ୍ତି, ନିଜେ ରୋଷେଇ କରନ୍ତି, ନିଜେ ମନ୍ଦିର କରନ୍ତି, ମନ୍ଦିର କୌଣସି ନ ବ୍ରାହ୍ମଣ ରଖିଲେ ସେ ନିଜେ ସେବା କରୁଛି, ଏଇ ହେଉଛି ତାଙ୍କର ଭକ୍ତ। ସେ କେମିତି ସେବା କରୁଥିଲେ, ରାଜକାର୍ଯ୍ୟ କରୁଥିଲେ ଠିକ ସମୟରେ, ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ସମୟ ଅନ୍ୟ ସମୟରେ ସେ ଆସି ନିଜ ମନ୍ଦିର ଭିତରେ ଅବସ୍ଥାନ କରୁଥିଲେ, ସବୁବେଳେ ଭଗବାନଙ୍କ ସେବନ ତାଙ୍କରି ଭଜନ ତାଙ୍କରି କୀର୍ତ୍ତନ କରୁଥିଲେ, ଗୋଟେ ରାଜା ହିସାବରେ ପ୍ରଜାପ୍ରଧାନ ବି କରୁଥିଲେ, ପ୍ରଜା ପାଳନ କରୁଥିଲେ, ଭକ୍ତ ହିସାବରେ ଭଗବାନଙ୍କ ସେବା କରନ୍ତି, ସେ ରଞ୍ଜନ କରୁନାହାନ୍ତି,
प्रत्येक कार्य करने से भगवान को चिंतन कर घर मुरबी आदेश अनुसार समर्पण अनुरचा करती तदनुत से महाराज भी भगवान का आदेश अनुजाई संपूर्ण जगत को परिचालना करते शरीर मन मानी संपूर्ण समर्पित ठाकुर जी को प्रत्येक कार्य सफल जीवन से मुख्य मुख्य गुण अच्छे मुख्य कर्म से भगवत भजन बाकी गुण कर्म करते जगत परिचालना मुख्य मुख्य कर्म भगवत चिंतन भगवत आनंद जो मैं कहते मृत्यु समय बुढ़ा हेल्ले भजन करवा संसार सुख कर मृत्यु समय चिंतन कर संभव नुहे विद्वान मान विज्ञान मत नुहे जीवन समाप्ति काय करिबो भजन एबे करी संसार सुख एक कथा कखन बोले नाही देह के अनित्य दुख होस विज्ञान मान एक कथा भी कहू ना देह के अनित्य मरण निश्चित भाई शीघ्र श्रीकृष्ण चरण भज जीवन ठीक ना विश्वास विश्वास टीकाकार मान बुद्धिमान लोक मान एक कहते आज बा सत्येक वत्स मरण निश्चित मृत्यु ध्रुव सत्य मृत्यु शांति जो माने एक प्रकार संपूर्ण धर्म पुत्र विचित कर्म शांति कर जीवन दुर्विषय कर्म बंधन से कर्म जब भगवत चिंतन मुक्त अन्न अच्छी रोषेई करते अन्न कहला भात कहला भगवान को नैवेद्य कहला से प्रसाद जिते से अन्न भगवान को निवेदित प्रसाद कही ना से आम जहाँ भी करगवान अर्पण करा दरकार तार मैंने मछली खाए भगवान मद टे भगवान को विष्णु तत्व पर आराधना उपासना पद्धति होती तामसिक भक्ति राशिक भक्ति सत्य भक्ति कल्याण
इतने जल्दी से कृपा श्री कृष्ण चरण रखो, भगवान का चिंतन करी, भगवान का भजन करी, रख जीवन रख, इतने मनुष्य में पाए जाएगा, इतने मनुष्य जीवन और उद्देश्य होती है गोविंद मुक्ति भाव बढ़ने का, मनुष्य जीवन और लाभ हो जाती है गोविंद परे भाव। जीवन में तो बहुत हमें करीब कर्म काम कर, बहुत किसी कर्म कर प्रयास सारा विश्व रे हुआ, गिनीज रिकॉर्ड हुआ, हमारा नाम हाईलाइट है, बड़ा फेमस से कोई आवर डिग्री पर पूजा भी कर पर महात्मा ये देखो ना कि संसद से हीरो दिला हो रहा कोरोना रे कुछ साहित्य कर रहा है मंदिर के चाहे रहा है अब पूजा कर रहा है ये क्या नहीं समाज बड़ा अभिनेता चिंता माने बड़े कुछ कुछ की साहित्य कर ले तब रूपान चित्रण करे और भगवान का आरती कर रहा है मूल भगवान को विद्या से चिंता दृष्टिकोण ज्ञान भगवान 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 सभ्य समाज भगवान को भजन विष्णु तत्व श्री कृष्ण राम जगन्नाथ अन्य देवादेवी एकादशी हूँ श्रीकृष्ण भजन गोटे अंग समस्त आवश्यक करवा दरकार। अम्बरीश महाराज सुकृति संस्कार महात्मा थे भगवान को नित्य सिद्ध करके अन्य भक्त किंचन महात्मा थे से ये बड़ पद पदवी थी संपूर्ण जगत को परिचालना करते निजर भजन चाह जे नियम आध्यात्म लोक रही संसार बहुत पद पदवी से भगवान तक समर्थन कर धर्म पद कथा हे प्रकार वैवस्वत मन पुत्र हो नव ତାଙ୍କର ଚାରି ପୁଅ ଥିଲେ ତାଙ୍କର ଗୋଟେ ପୁଅ ଜଣେ ହେଉଛି ନାଭା ଯିଏକି ଭଜନ କରିବା ପାଇଁ ଚାଲି ଯାଇଥିଲେ ରୁଦ୍ର ଦତ୍ତ ମହାତ୍ମା ଥିଲେ ସେ ଏପଟେ ଅନ୍ୟ ପୁଅମାନେ ଭାଗ ବାଣ୍ଟିଲେ ତାଙ୍କର ସେ ସମ୍ପତ୍ତିକୁ ନିଜ ନିଜ ଭିତରେ ବିତରଣ କରିଦେଲେ ସେଇ ସମୟରେ ଯିଏ ଘରୁ ଚାଲିଯାଇଥିଲେ ସେ ଆସିଲେ ଘରକୁ ଦେଖିଲେ ତାଙ୍କ ଭାଇମାନେ ଭାଗ କରିଦେଇଛନ୍ତି ସେ ଭାଗବତଟା ହିଁ ଏଇ ସମ୍ପତ୍ତି ପୈତୃକ ସମ୍ପତ୍ତି ଭାଇମାନେ କହିଲେ ଆରେ ଭାଇ ତମେ ତ ଛାଡ଼ି ଘର ଛାଡ଼ି ପଳେଇଥିଲ ଆମେ କ'ଣ ଜାଣିଛୁ ତମ ଅତ୍ର ଆସିବ ଆମେ ସବୁ ଭାଗବତଟା ସରିଯାଇଛି କିନ୍ତୁ ରୋଜଗାରକ୍ଷମ ପିତା ହିଁ ବାକି ଅଛନ୍ତି ତମ ଭାଗରେ ପିତା ହିଁ ଅଛନ୍ତି ବାପାଟାକୁ ତମେ ନେଇଛି ଆମେ ଘର ଛାଡ଼ି ପଳେଇଛୁ ଆଜ୍ଞା ବହୁତ ଦିନ ହେଲା ଆମେ ଯେ ସତରେ ଘରକୁ ଆସିବୁ କି ଆମକୁ ପଚାରିବ ସମାଜ ତିଆରି କରିଛନ୍ତି ଆମକୁ ଯେଉଁମାନେ ଯାହାଙ୍କ ମାଧ୍ୟମରେ ଆମେ ଜଗତକୁ ଆସିଛେ ଯିଏ ଆମକୁ ଚାଲି ଶିଖେଇଲେ ବୁଦ୍ଧି ଶିଖେଇଲେ ପାଠ ପଢ଼େଇଲେ ସଂସ୍କାର ଦେଲେ ଶିକ୍ଷା ଦେଲେ ସେମାନେ ଯେତେବେଳେ ଅକର୍ମଣ୍ୟ ହେଇଯାନ୍ତି ବାର୍ଦ୍ଧକ୍ୟ ଯାରା ଜୀର୍ଣ୍ଣ ହୁଅନ୍ତି ତାଙ୍କୁ ଆମେ କ'ଣ କରୁଛେ ବାସ୍ ଦ୍ୱାର ଦ୍ୱାର ତାଙ୍କୁ ପଠାଉଛେ ଏମିତି ହେଉଛି ସମସ୍ତେ ମୁକ୍ତ ହୋଇ କୌଣସି ଆଲୋଚନା କରେ ହରିକଥା କହିଲେ।
ମନେ ପଡ଼ିଥାଏ ଗୋଟେ କିଏ ପଠେଇଥିଲେ ଗୋଟେ ଆଟିକା ବିଚାରା ବୁଢ଼ୀ ବସିଛି କିଏ ବାର ସାଙ୍ଗରେ ଭିକ ମାଗୁଛି କିଛି ସଜ୍ଜନ ଲୋକ କହିଲେ ମା ତମେ ତ ଗୋଟେ ଭଲ ପରିବାରର ତମେ ଏମିତି କାହିଁ ଭିକ୍ଷା କରୁଛ ସେ କହିଲେ ମୁଁ ମାସକୁ ଗୋଟେ ଦିନ ଭିକ୍ଷା କରାଛି କ'ଣ ପାଇଁ ନା ମୋର ପୁଅ ଅଛନ୍ତି ତିନିଟା ପୁଅ ବଡ଼ ବଡ଼ ଚାକିରି କରୁଛନ୍ତି ସମ୍ପନ୍ନ ସେମାନେ କିନ୍ତୁ ସେମାନେ ମୁଁ ବୃଦ୍ଧ ହେଇଗଲି ତ ସେମାନେ ମୋତେ ଭାଗ ବାଣ୍ଟିଛି ଆ ଘର ଦଶ ଦିନ ତା ଘର ଦଶ ଦିନ ତା ଘର ଦଶ ଦିନ କିନ୍ତୁ ପିଲା ଏ ପୁଅ ଯେଉଁ ମାସ ଏକତିରିଶ ଦିନ ହେଇଯିବ ସେ ଗୋଟେ ଦିନ ମୋତେ କିଏ ନେଉନି ତେଣୁ ସେ ଗୋଟେ ଦିନ ମୁଁ ଫୁଟପାଥରେ ବସୁଛି ଏଇ ହେଉଛି ଆମ ସମାଜ ଦଶ ଦିନ ଏଗ୍ରିମେଣ୍ଟ ହେଇଛି ମା ଠିକ ନୁହେଁ କିନ୍ତୁ ପିତା ମାତାଙ୍କର ଆଖିରୁ ଯଦି ଲୁହ ପଡ଼େ ସେ ପୁତ୍ର କେବେ କଲ୍ୟାଣ ହେବନି ଭଲେ ସେ ଯେତେ ଭଜନ କରୁ ଯେତେ ଭକ୍ତ ହଉ ଯେତେ ଯାହା କରୁ ମହାପୁରୁଷ ସନ୍ନ୍ୟାସୀ ଆସିଲା ପରେ ମାଆଙ୍କୁ ପ୍ରଣାମ କରେ ମାଆଙ୍କୁ ପରିକ୍ରମା କରେ ସଚିବାଦ ଆଶୀର୍ବାଦ ନେଲେ କହିଲେ ମୁଁ କେଉଁଠି ରହିବି କୁହ ସନ୍ନ୍ୟାସ ଦେଇଛି ଘରେ ରହିପାରିବି କି କିନ୍ତୁ ଘରେ ତ ରହିବା ଦରକାର ନାହିଁ ସନ୍ନ୍ୟାସୀ ଧର୍ମ ଘରେ ରହିପାରୁଛି ସେ ଯେମିତି ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି ଆମେ ଆସିଲେ ଘରକୁ ପ୍ରଭୁ ଲୋକମାନେ ଯିଏ ଯୋଗୁଁ ଆପଣ କହୁଛନ୍ତି ସେ କହୁଛନ୍ତି ସନ୍ନ୍ୟାସୀ ଧର୍ମ ଇଏ ପାରିବାରିକ ସମଗ୍ରୀ କିଛି ନେଇଯିବା ଦରକାର ମହାପୁରୁଷ ଆଦର୍ଶ ଦେଖିଥିଲେ ଚୈତନ୍ୟ ମହାପୁରୁ ଏ କହିଲେ ମା ମୁଁ ଘରେ ତ ରହିପାରିବିନି ଦୂରରେ ଦେବା ଦରକାର ତମେ କୁହ ମୁଁ ଜଣେ କୃଷ୍ଣ ଭଜନ କରୁଛି କୃଷ୍ଣ ଛାଡ଼ିକି ମୁଁ ରହିକରି ଧାମ ରହିବା ଦରକାର ସେ କହିଲେ ଆଚ୍ଛା ବୃନ୍ଦା ଦେବୀନା ମିଳା ଚଲେ ସଚୀ ମାତା କହିଲେ ତାଙ୍କ ମା କହିଲେ ଗୋଟେ କାମ କର ତୁମେ ପୁରୀରେ ରହିବ ପୁରୀରେ ରହିଲେ ଅନ୍ତତଃ ମୁଁ ଖବର ପାଇପାରିବି ପୁରୀକୁ ନବଦୀପକୁ ମାଇପାରି ଲୋକମାନେ ଆତ୍ମସାତ ହେଉଛନ୍ତି ଯିବା ଆସିବା ମୋତେ ତାଙ୍କର ସନ୍ଧାନ ପାଇପାରିବି ବୃନ୍ଦାବନ ପଳେଇବ ମୁଁ ଜାଣିପାରିବି ମାଆଙ୍କର ଆଶୀର୍ବାଦ ନେଇକି ଚୈତନ୍ୟ ମହାପୁରୁ ପୁରୀରେ ରହିଥିଲି ତାପରେ ହରେ କୃଷ୍ଣ ଜଣେ ସୃଷ୍ଟି କରିଥିଲେ ଏ ସିନିୟମ ଯେଉଁମାନେ ଉଦ୍ବେଗ ଦେଉଛନ୍ତି କେବେ କଲ୍ୟାଣ ହେଉଛି ଦୁର୍ଭାଗ୍ୟ ତାଙ୍କ ପାଇଁ ଜଗତର ଯେତେ ସବୁ ମାଙ୍ଗଳିକ ପଥ ଦ୍ୱାର ସବୁ ବନ୍ଦ ହେଇଯିବ କି ଯେଉଁ ନିଜ ପିତା ମାତା କଷ୍ଟ ଦେଉଛନ୍ତି କିଛି ବନ୍ଦ ତାଙ୍କର କିଛି ବି ଅବସ୍ଥା ମନେ କରିଯିବ ବହୁତ ବିଶ୍ୱାସ ସେତେବେଳେ ବିଚରା ପୁଅ କ'ଣ କଲେ ଭାଇମାନଙ୍କୁ ପ୍ରତାରଣା କଲେ ଭାଇମାନଙ୍କୁ ପଠେଇଦେଲେ ବାପାଙ୍କ ସେ ବାପା ଏ ପ୍ରକାର ଘଟଣା ସେମାନେ ମୋତେ କହିଲେ ମୋ ଭାଗରେ ତମେ ହିଁ ଅଛ ପିତା ସେ ବୁଦ୍ଧିମାନ ଥିଲେ ବୁଝିଗଲେ ତାଙ୍କ ପୁଅମାନେ ତାକୁ ପ୍ରତାରଣା କରିଛନ୍ତି ଠିକ୍ ଅଛି ତମେ ମୁଁ ତାଙ୍କୁ ରାସ୍ତା ଦେଖେ ଅର୍ଥ ତ ମୁଁ ରୋଜଗାର କରିପାରିବି କରିପାରିବିନି ବର୍ତ୍ତମାନ ସମର୍ଥନ କିନ୍ତୁ ଅର୍ଥ ରୋଜଗାର ମୁଁ ରାସ୍ତା ଦେଖେ ଦେଖ ଏଇଠୁ ଅନଦୀ ଦୂରରେ ସେ ନଦୀ ତଟରେ ପୁଣ୍ୟତୀର୍ଥରେ ଅଙ୍ଗିରସ ଗୋତ୍ର ବ୍ରାହ୍ମଣମାନେ ଯଜ୍ଞ କରୁଛନ୍ତି କିନ୍ତୁ ସେମାନେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଯଜ୍ଞର ଷଷ୍ଠ ଦିବସରେ ସେମାନଙ୍କର ସୁପ୍ତ ଉଚ୍ଚାରଣ କରୁଛନ୍ତି ଭୁଲ କରିଦେଉଛନ୍ତି ତୁମେ ଯାଇ ତାଙ୍କୁ ଠିକ୍ କଥା କହିଦିଅ ଶିଖେଇଦେଲେ କେଉଁ ମନ୍ତ୍ରଣା କହିବା କଥା ଇଏ କଲେ ସେଥିପାଇଁ ତାଙ୍କ ଯଜ୍ଞ ପୂର୍ଣ୍ଣ ହେଇପାରୁଥିଲା ସେମାନେ ବୁଝିପାରୁଥିଲେ କ'ଣ ଭୁଲ ହେଉଛି ଯଜ୍ଞର ଫଳ କାହିଁକି ପ୍ରାପ୍ତ ହେଉନି ଲକ୍ଷଣ କାହିଁକି ଦେଖାଯାଉନି ଶୁଭ କାରଣ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଷଷ୍ଠ ଦିବସରେ ସେମାନେ ମନ୍ତ୍ର ଉଚ୍ଚାରଣ ଭୁଲ ହେଇଗଲେ ସେଇଠି କହିଲେ ଶୁଣ ଏଇଟା ଠିକ ଏମିତି ନାହିଁ ଏମିତି ମନ୍ତ୍ର ଉଚ୍ଚାରଣ କର ସମୟ ସୁତ ତାଙ୍କ ବିସ୍ମୃତି ହେଇଥିଲା ସମୟ ପ୍ରକୃତ ଆମେ ଭୁଲ କରୁଥିଲୁ ବଡ଼ ପ୍ରସନ୍ନ ହେଇଗଲୁ ସେ ପିଲାର ବାଗ୍ୟତା ଦେଖିବା ପ୍ରତି ଦେଖି କହିଲେ ଠିକ୍ ଅଛି ଯଜ୍ଞ ସମାପନ ଯେତେ ସବୁ ଯଜ୍ଞ ସାମଗ୍ରୀ ସବୁ ରହିଛି ସବୁ ତମ ଆମେ ଚାଲିଲେ ଯଜ୍ଞ ସରିଲା ତାପରେ ଯେତେ ସବୁ ଯଜ୍ଞ ସାମଗ୍ରୀ ଥିଲା ଅବଶେଷ ସବୁ ଇଏ ସମାପିଲେ ସେ ସୁନା ଗ୍ଲାସ ଲୁପା ଥାଳି ଯେତେ ସବୁ ଯଜ୍ଞ ସାମଗ୍ରୀ ଇଏ ଧରିକି ଆସୁଛନ୍ତି ମୁଦ୍ରା ସବୁ ସ୍ୱର୍ଣ୍ଣ ମୁଦ୍ରା ସବୁ କିଛି ଏହି ସମୟରେ ଶ୍ୟାମର ପ୍ରଶାସନ ଥିଲା ଆସିକି କହିଲେ ଏସବୁ ମୋର କହିଲେ ନାଇଁ ତ ବାପା ତ କହିଥିଲେ ଏଠି ମୋତେ ଆସିବା ପାଇଁ ଆଉ ବ୍ରାହ୍ମଣମାନେ ମୋତେ ଆଶୀର୍ବାଦ କରି ଏସବୁ ପ୍ରସନ୍ନ ହେଇ ଦେଇଯାଇଛନ୍ତି ଆପଣ କିଏ ଆପଣ ମୋତେ ମୋର ସେ କହିଲେ ଦେଖ ତ ସେ ତୁମେ ଝଗଡ଼ା କରିବେନି ତୁ ଯାଇ ତୋ ବାପାକୁ ପଚାରେ କିଏ ଆସିଲେ ବାପା କହିଲେ ବାପା ବାପା ଏମିତି ଘଟଣା ବ୍ରାହ୍ମଣମାନଙ୍କୁ ବ୍ରାହ୍ମଣ ଦେବତା ମୋତେ
प्रसन्न प्रदान करते ठीक संध्या समय जन गुरु शास्त्र कहले सब मोर आते मगिली से कहले तो बाप पचारे पिताश्री कहले हाँ ठीक कथा से हूँ भूतनाथ शंकर भगवान दक्ष प्रजापति जगह एक प्रकार आशीर्वाद थी विशेषकर ब्राह्मण मान भी नियम थी यज्ञ भाग दिजिए आशीर्वाद कर तेणु यज्ञ शेष भाग हूँ शंकर शंकर आसीगले आसी प्रणाम कले क्षमा कर जान नी आप स्वयं भोले बाबा भोलेनाथ शंकर जी करम वैष्ण प्रणाम ग्रहण करतु मो अपराध क्षमा करतु ये वस्तु आप पिताश्री कहे सब आप नहीं जाए प्रसन्न कहे देख मु तुम सत्यवादीता गोटे प्रसन्न ये सब वस्तु तुम तुमको ब्रह्म विद्या शिखे ठाकुर जी शंकर भगवान ब्रह्म विद्या शिखे प्रदान कले ब्रह्म विद्या मान परा विद्या जो कह आध्यात्मिक विद्या भगवत विद्या भगवत शिक्षा जाते पुओ हूँ अम्बरीश मान एम जन पितृभक्त थे बापा पुह अम्बरीश महाराज जी की अचराचर संपत्ति मालिक नहीं संपूर्ण ऐश्वर्य संपत्ति अधिकारी होते कि अन्य कृष्ण भक्त निजे तो सब सेवा करते कृष्ण भजन विशेषकर विलक्षण समय एकादशी व्रत को से कड़ा कर पालन कर ठाकुर जी पाखापाखि प्राय सब एमती रक्षा करने भगवान सुदर्शन चक्र को निजुक्ति करते कहले जदि किसी विपद पड़े ताल तो मो भक्त को रक्षा करने रक्षा कवच रूप से सुदर्शन चक्र जी की दरकार क्षेत्र पर भगवान परम आयु भाजी सी अम्बरीश महाराज को रक्षा कर सर्वदा विद्यमान रोते चतुर्पाश रोते ये हूँ एकादशी व्रतर चमत्कार अम्बरीश महाराज कमी कर भजन सबई मन कृष्ण पदार बिंदय वांचास गुणान वैकुंठ वर्णने सबई मन कृष्ण पदार बिंदय ये मन ना मन को से भगवान चरण निजुक्ति कर मन हूँ समस्त इंद्रिय मान रजा मन ही सरदार को आगे मन अनुसार अनुजाई सब इंद्रिय परिचालित होती मन ही सुख दुखर कारण मन ही बंधन मुक्तिर कारण मन जार परमार्थिक पथे आध्यात्मिक पथे रमण कर महात्मा ही अच्छे मन जार संसार रमण कर संसारी कहु मन ही शक्ति कहीं आम जहाँ सब भोग कर मन ही भोग कर आम जो कि वस्तु खाइबे खट्टा हो कि मीठा हो जीवा आस्वादन जीवा पार्टी भक्षण कले दंत चर्वण कला जीवा लालस्राव कला भक्षण कला पेट गला से चक्ष दर्शन करा हस्त ग्रहण करा ये सब अंग कम कले कि तार आस्वादन कले कि मन आस्वादन कला से भले गीत जगत सुख दुख आस्वादन कर मन ही आस्वादन कर बहुत सुखर थी यदि कि फोन आसो ना बड़ विपद आसा से सुख पा फुट असर फाटि जाए मन ही सुख दुख आस्वादन ये मन को संजात करने मन को स्थिर करने मन को शांति रखापी एकमात्र मार्ग हूँ भगवान चरण में मन को अभिनिवेश जगत रे मन उपर बहुत गवेषणा करा जाए बहुत दार्शनिक मान बहुत किसी मत दे मन एत दुर्बार एक संजत के भेदा एकमात्र जी मन को तैयारी कर सहित मन जब युक्त करवा मन स्थिर हो कौन सी रास्ता
निज देखते मन प्राय समस्त शांत जिते बाग्मीता धीमान प्रज्ञामान पुरुष होता कहीं मन सब विचलित मन सब क्षिप्त अशांत अतृप्त किसी ना कि तार चाहत आवश्यकता रोचे किसी ना कि तार कामना रोचे जार अतृप्ति से अशांति होती जार कामना अतृप्ति क्रोधानित हो विभिन्न प्रकार गोटे गोटे तार नेगेटिव विचार नकारात्मक विचार तेणु मन को भगवान चरण युक्त करा सवै मान कृष्ण पदार बिंद भगवान चरण बिंदे श्रीकृष्ण चरण कल मन से अर्पण करते पंचाशी गुणान वैकुंठ बंधन भगवान आपको जीवा दे कथा कह जो मैंने जीवार भगवत नाम उच्चारण करना से मैंने व्यंग सदृश खाली कट्र कट्र हो वर्षा दिन बेंग जो प्रकार राग करे से सर्प को आह्वान करे हे सर्पराज स्वागतम अत्र आगच्छ ये आसत गच मूल अच्छी मत भक्षण कर बेंग राग कर सर्प सर्प आसे ना बेंगड़ा जो चुप था सर्प सर्प बुझीपर से प्रकार संसार जो माने जीवर मुखर भगवत नाम को ना भगवत कीर्तन करना हरिनाम करना भगवान का नाम को उच्चारण करना किसी किसी ना किसी तो कौन जीवन सारा से सब बेंगर कटर कटर शब्द सदृश राम एम काल सर्प गुडा हे काल सर्प मृत्यु गुडा कहते क्या मृत्यु तो सन्निकट ना गोटे राति सरला मृत्यु सरला आज प्रत्येक मुहूर्त प्रत्येक मुहूर्त आम मृत्यु निकटवर्ती हो चाहते कहीं आम एग्रीमेंट कर मन रखा आम सब आग्रीमेंट करते दिन रहा के समय के घंटा के मुहूर्त के पूरा एग्रीमेंट होता अदृश्य हो जाकर मृत्यु ध्रुव ही है जी दिन रहा लिखी आसिक दिन रहा गोटे सेकेंड रही पार जगत कार्य सामर्थ्य किंतु एकमात्र आध्यात्मिक पथ एक प्रकार भगवत चिंतन जो जन कर परमय बुद्धि परमय बुद्धि कर मेडिसीन खाते जिते मेडिकल से जहाँ भी आडभांस ना खा एग्रीमेंट करके आसचे आम से ही से दिन ही रही प्रति मुहूर्त आम अतिक्रांत हो मान मृत्यु ही मृत्यु निकटवर्ती हो सूर्य उदय होला सूर्य अस्त होला ताले गोटे दिन सरीगला परमा आयुर्भरती वैपुंस आयुर्भरती पुरुष मान आयु हरण कर सूर्य अस्त होते सूर्य उदय ही अस्त हो मनुष्य मान झी मान आयु हरण करते बुद्धिमान जो मैंने जीवित अवस्था ସେମାନେ କିଛି ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ଅନୁସରଣ କରିବା ଦରକାର ଯେଉଁମାନେ ଏଇ ପଥଟା ଦ୍ୱାରା ବନ୍ଦ କରିଥାନ୍ତି କୌଣସି ଜନ୍ମର ସୁକୃତି ବଳରେ ମଣିଷ ଜନ୍ମ ଲାଭ କରିଛେ ଯଦି ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ଭଗବତ ଭଜନ ଯଦି ନ କରିବା ଚିନ୍ତନ ନ କରିବା ସ୍ମରଣ ନ କରିବା ବାହ୍ୟ କର୍ମରେ ଜୀବନଟାକୁ ବିତେଇ ଦେବା ଭଲ ଏଇ ସୁଖ କିଛି ମିଳୁ ଇଏ ହେଲେ କରି ମନା ନାହିଁ କିନ୍ତୁ ପରଲୋକ ବି ଗୋଟେ ଅଛି ଜନ୍ମ ପରେ ମୃତ୍ୟୁ ମୃତ୍ୟୁ ପରେ ଜନ୍ମ ବି ଅଛି ଏ ପ୍ରକାର ଜଗତରେ ଚାଲିଛି ଧାରା ତାକୁ ଆମେ ବନ୍ଦ କରିପାରିବାନି ଏଥିପାଇଁ ଜନ୍ମ ମୃତ୍ୟୁ ଧାରାର ଉଦ୍ଧାର ପାଇଁ ଏକମାତ୍ର ମାର୍ଗ ହେଉଛି ଯିଏ ତିଆରି କରିଛି ବିଧାତା ଏ ଚକ୍ର ସେ ଚକ୍ରଧାରୀଙ୍କ ପାଖରେ ଶରଣାର୍ଥ ଦରକାର ଆଉ କୌଣସି ମାର୍ଗ ନାହିଁ ବାଛା ଶିଙ୍ଗଣାନ ବୈକୁଣ୍ଠ କର ଘର ମନ୍ଦିର ମାର୍ଜନାଦେଶ ସ୍ତିଞ୍ଚ କାଳ ଚିସତ୍ କଥା ଦେ ସେ ନିଜେ କର ହସ୍ତ ଦ୍ୱାରା ସେ କ'ଣ କରୁଥିଲେ ନିଜେ ଝାଡ଼ୁ କରୁଥିଲେ ହରିମନ୍ଦିର ମାର୍ଜନ ମନ୍ଦିର ମାର୍ଜନ ହୃଦୟ ମାର୍ଜନ କୁହାଗଲା ମାର୍ଜନ କୁହାଯାଏ ମାର୍ଜନ କରିବା ଝାଡ଼ୁ କରିବାକୁ ବଢ଼େଇ ଯାଏ ଭଗବାନଙ୍କର ପୀଠ କର ଘର ମନ୍ଦିର ମାର୍ଜନ ଆଦେଶ କାରଣ ଏ ହାତ ସବୁ କିଛି କରେ ଏ ହାତ କେତେ କର୍ମ କେତେ ବଡ଼ ବଡ଼ କର୍ମ ନ କରୁଛି ଜଗତର ନିଜେ ବାହୁଦିନ ନ ଚାହିଁ କର୍ମ ବି ରହିଲେ କିନ୍ତୁ ଏ ଅସ୍ତ୍ର ଯଦି ଆମେ ଭଗବତ ସେବା ଯଦି ନ କରିବା ଏ ଅସ୍ତ୍ର ଯଦି ଆମେ ଭଗବାନଙ୍କ ସେବା ନ କରିବା
ताले हाथ तो लाभ किसी नहीं। जसोदा माँ दधिमंथन करते जसोदा माँ का हाथ कंकन अच्छे कंकन कंकन को चुड़ी चुड़ी की कथा होती गोटे चुड़ी आ गोटे चुड़ी को चारे सखी आम सुवर्ण जन्म सुना जन्म पाई आम के कष्ट न पाई जीवन सुनारी भाई मैंने नौकरी अग्नि दग्धभूत करुच्च हमारे पिटुचार तार किसी कम करेद कर जब कष्ट जीवन अलंकार कैसे अलंकार कौन परिधान करीट पी प्रधान कर असत लोक पिंधु आम जगत रही बहुत असत लोकंर कंठावर नहीं आस किंतु प्रथम थर पर आम जीवन आज सार्थक होगा आम एमती गोटे माँ का हाथ में आम स्वाभिमान हो जो माँ का हस्त स्वयं ठाकुर जी का सेवार प्रशंसा करते प्रकार माँ का हस्त अलंकारित हो जो हस्त की भगवान का सेवार निजुक्ता तार तो सुवर्ण अलंकार निजी कृत्य करते मन कै से भगवान को सेवा जो न कला हाथ था अच्छी लाभ कौन करवा दरकार इतने अंबरीश मां निजे सेवा करजे रोषे करजे निजे झाड़ू मारे निजे ठाकुर श्रृंगार कर हर मंदिर मार्जना चकार श्रुति भग आम कर्ण अच्छे श्रवणंद्रिय अच्छे श्रवणंद्रिय श्रवण कर्ण मात्र श्रवण कर शुणापे बहुत कथ अच्छे जगत जगत बहुत कथा अच्छे किंतु जो कथा श्रवण कले आम व्यथा दूर हो जो कथा को अमर कथा कह जो कथा श्रवण कले आम भव साक्षात्कार पाइपर जीवन प्रकृत स्वाद को अनुभव कर कथा शुणा को आम भल लगे सब बाजे कथा विभिन्न प्रकार आत्मसर्ग कथा प्रशंसा कथा कार निंदा कथा समालोचना कथा यही कथा शुणी शुणी आम करते अभ्यस्त मकरंद सदृश अमृत कथा दे भल लगे खटा खटा लगे पीत दोष प्रकार सब किसी हलदिया हलदा देखा सब पिता पिता लगे से प्रकार आम श्रवणेन्द्रिय जन्म जन्मांतर सब बाह्य कथा शुणी शुणी ए प्रकार अभ्यास देखिए अमर कथा मानते भगवत कथा भल लगे शुणा दरकार श्रवण कले धीरे धीरे से अभ्यस्त हो एक कथार महत्व रही जश वही सूर्य माण कृष्ण परम पुरुष भक्ति उपदित शोक मोह भय श्रीकृष्ण कथा जन शुणुंट जश वही सूर्य माण श्रीकृष्ण परम पुरुष श्रीकृष्ण कथा जो कर्ण श्रवण कर भक्ति तो हम तापर शोक मोह भय सब दूरीभूत हो आम समस्त शोकाभिभूत जगत रे समस्ते संतुष्ट भयभीत हो चाहते समस्ते मोहच्छन्न हो चाहते कि शोक मय भय सब दूर हो जदि गोटे मुहूर्त सत्संग से भगवान कथा शुणी ए कथार महत्व होते बस से कौन पे कथ ही शुणु ना अमरीश मास एक कथ ही शुणुते डाकुले को महात्मा डाकुले विप्रदय डाकुले सब सत्संग करते सब शुणुते मुकुंद लंगले मुकुंद लिंगले दर्शन दृश्य मुकुंद लिंगले दस भगवान चक्षु दी चक्षुरी से कौन करते विघ्न को दर्शन करते मंदिर दर्शन करते भागवत दर्शन करते तुलसी दर्शन करते पारमार्थिक वस्तु दर्शन करते चक्षुरी अन्य सब प्रजा मान भी दर्शन करते संसार भी देखुले मना ना कि सहित यही सब विशेष भाव से अभ्यास दर्शन कर कहीं चक्षु सब अन्नर दोष देखे चक्षुर गोटे गुण हो स्वभाव हो भल देखा गोटे दोष देखा ये चक्षु स्वभाव शिशु देखने आम क्षति होती कौन कर चक्षु को निर्मल करने पवित्र करने चक्षु को जे दे भगवान ताको देखा दरकार तरी विग्रह स्वरूप ତାଙ୍କରି ନିଜଜନ ତାଙ୍କରି ପରିକର ତାଙ୍କରି ଧାମ ତାଙ୍କରି ଗର୍ଭ ତାଙ୍କ ଦର୍ଶନ ଚକ୍ଷୁ ସେ ଅଭ୍ୟାସ କରିବା ଦରକାର ସେ କଲେ ଧୀରେ ଧୀରେ କ'ଣ ହବ ଚକ୍ଷୁରେ ଯେଉଁ ଜଡ଼ତା ଅଛି ଭୌତିକ ତାର ପ୍ରଲେପ ଭୌତିକ ପ୍ରଲେପ କରାଯାଇଛି ଯଦି ଆମେ
ଭଗବାନଙ୍କ ବିଭିନ୍ନ ସବୁ ଦର୍ଶନ କରିବା। ଖଟବ୍ୟୁ ଆଲୋକ୍ୟ ଠାକୁର ପାଖରେ ବସିବା, ସକାଳୁ ସ୍ନାନ କରିସାରିଲା ପରେ କିଶନ ନିଶ୍ଚିନ୍ତରେ ବସିବା, ଚକ୍ଷୁ ଉନ୍ମୋଳନ କରି ସେ ବିଘ୍ନକୁ ଦେଖିବା, ଫଟୋକୁ ଦେଖିବା, ଠାକୁରଜୀଙ୍କ ରୂପକୁ ଦେଖିବା, ତାପରେ ତାକୁ ଅନ୍ତର ଆତ୍ମସାତ କରିବା। ଏପରି ଆମେ କିଛି କରିବା, କୌଣସି ମଠ ମନ୍ଦିର ବିଘ୍ନ ଯିବା, ତାଙ୍କୁ ଦର୍ଶନ କରିବା, ଭାଗବତ ଗୀତା ଦର୍ଶନ କରିବା, ପଢ଼ିବା ଶିଖିବା। ଏତେ କଲେ କ'ଣ ହେବ, ଧୀରେ ଧୀରେ ଏ ଚକ୍ଷୁରେ ଯେଉଁ ଜଗତର ଯେଉଁ କାଳିମା ଲେପନ ହେଇଛି, ଆମକୁ ସବୁ ଦୋଷ ଦୋଷ ଦେଖାଯାଉଛି, ସବୁବେଳେ ଝାଚା ଝାସା ଅନ୍ଧକାର, ଏ ଚକ୍ଷୁ ନିର୍ମଳ ହେଇଯିବ। ଭକ୍ତିର ଅଞ୍ଜନ ଯଦି ଲଗେଇବା, ଭକ୍ତି ଚକ୍ଷୁରେ ପ୍ରେମର ଅଞ୍ଜନ ଦେଲ ବଳିବା, ତାହେଲେ ହୃଦୟ ଭିତରେ ଭଗବାନ ଦର୍ଶନ ଦେବେ। ଏହି ସିଦ୍ଧାନ୍ତ ହିମାଞ୍ଜନ ଭକ୍ତି ବିଲୋଚନେ ସନ୍ତ ସଦୈବ ହୃଦୟ ବିଲୋ କହିଛନ୍ତି, ଜଂସାମ ସୁନ୍ଦର ମଚିତ ଗୁଣ ସ୍ୱରୂପ ଗୋବିନ୍ଦ ମହାଦି ପୁରୁଷ ମନ ଭଜନ ବ୍ରହ୍ମାଜୀ ଯିଏ ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଛନ୍ତି। ଭକ୍ତି ଚକ୍ଷୁରେ ପ୍ରେମର ଅଞ୍ଜନ ଯଦି ପ୍ରେମର ଅଞ୍ଜନ ଭୁଲି ସନ୍ତମାନେ ଅନ୍ତଃକରଣରେ ଶ୍ୟାମ ସୁନ୍ଦରକୁ ଦର୍ଶନ କରୁଛନ୍ତି, ଭଗବାନଙ୍କୁ ଦର୍ଶନ କରିବାର ମାର୍ଗ ହୁଏ, କିନ୍ତୁ ସେ ମାର୍ଗ ଯିବା ଦରକାର। କେତେ ତ ଭଗବାନଙ୍କୁ ମାନୁ ନାହାନ୍ତି, ବିଶ୍ୱାସ ନାହିଁ ତାଙ୍କର, ସେଇଟା ଅଲଗା କଥା। ବିଶ୍ୱାସ ଯେଉଁମାନଙ୍କର ନାହିଁ ତାଙ୍କ ସଂସ୍କାର ସହିତ, କି ଯେଉଁମାନେ ଟିକେ ବି ସ୍ୱୀକୃତି ଅଛି, ସଂସ୍କାର ଅଛି, ସେମାନେ ଜାଣନ୍ତି କଥାର ମହତ୍ଵ। ଏଥିପାଇଁ ଚକ୍ଷୁରେ ସେ ଦର୍ଶନ କରିବା ଆବଶ୍ୟକ। ଭଗବାନ ପାଦ ଦୁଇଟା ଦେଇଛନ୍ତି, ତାଙ୍କ ଧାମକୁ ଯିବା ଦରକାର, ତାଙ୍କ ମନ୍ଦିରକୁ ଯିବା ଦରକାର, ତାଙ୍କରି ଶସନ ଯେଉଁଛି ସେଇଠିକି ଯିବା ଦରକାର। କାହିଁକିନା ପାଦରେ ଆମେ ବହୁତ ଜାଗା ଚାଲୁଛେ, ବୁଲୁଛେ, ମର୍ଣ୍ଣିଂ ୱାକ୍ କରୁଛେ, କେତେ କ'ଣ ବୁଲୁଛେ, ଚାଲୁଛେ, ସବୁକିଛି କରୁଛେ, ପାଦ ଦୁଇଟା ଗୋଡ଼ ଦୁଇଟା ବୁଲୁଛେ ଚାଲୁଛେ ତା କାମ। କିନ୍ତୁ ସେ ଗୋଡ଼ର ସାର୍ଥକତା ସେତେବେଳେ ହେବ ଯଦି କୌଣସି ପାରମାର୍ଥିକ ଅନୁଷ୍ଠାନ କରି ହେଉଛି, ସେ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଯିବା ଆମେ ପାଦ କ୍ଷେତ୍ରାନୁସାରେ କ'ଣ କରାଯାଇଛି, ଭଗବତ କ୍ଷେତ୍ର ଯେଉଁ ରହିଛି ସେଇଠି ଯିବା ଦରକାର। କହିଲେ କ'ଣ ହେବ, ତାର ବି ସାର୍ଥକତା ଆସୁଛି ଅଙ୍ଗ, ମାନେ ପ୍ରତ୍ୟେକଟା ଅଙ୍ଗକୁ ଅମ୍ବରୀଶ ମହାରାଜ ଭଗବାନଙ୍କ ସେବାରେ ନିଯୁକ୍ତ କରୁଥିଲେ, ପ୍ରତ୍ୟେକଟା ଅଙ୍ଗକୁ, କାରଣ ସେ ଜାଣିଛନ୍ତି ଏ ଜୀବନ ହେଉଛି କିଛି ଦିନ ପାଇଁ ଆସିଛି, ଏ ସଂସାର ଦୁଃଖ ସୁଖ ଆଗମ ପାଇଁ ଆସିବ ଯିବ, ଦିନ ରାତି ଆସୁଛି ଯାଉଛି। ଏ ଭିତରେ ଯେଉଁମାନେ ଉଲଝନରେ ରହୁଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କୁ ତାଙ୍କର ବୁଦ୍ଧି ପର୍ଯ୍ୟାପ୍ତ ନୁହେଁ, କାହିଁକିନା ହରିଭଜନ ଜୀବନ ଏକ ମାତ୍ର। ଏତେ ଟିକାକାର ବି କହିଛନ୍ତି, ଭଜ ଘରେ ମନ ଶ୍ରୀନନ୍ଦନ ଅଭୟ ଚରଣାର ବିନ୍ଦରେ ଚରଣରେ ମନ ଶ୍ରୀନନ୍ଦନ ଅଭୟ ଚରଣାର ଶ୍ରୀ
अबे चरणार विंद रे, अबे चरणार विंद रे, अबे चरणार विंद रे, श्री कृष्ण कर चरण कोण कभे पधार रे, अशोक अबे अमृत आधार तुम्हार चरण दय, ताल देखन विश्राम लभ्य छाए कभे न भय, भगवान के चरण विंद रे शोक नाही से थी, भय नाही से थी, विश्व से के अमृत है से अमृत का आधार पर से जो मैं श्री कृष्ण के चरणों में यथार्थ रूप से समर्पित है से सहायक के लिए जाकर काल भय नहीं शोक भी नहीं मैं कुछ हे मन तुम्हें भजन करो श्री कृष्ण के चरणों में किंतु करियो मनुष्य जन्म दुर्लभ है दुर्लभ मनुष्य जन्म सत्संग माध्यम रे से भवसागर मारी पड़े मनुष्य जन्म दुर्लभ किंतु दुर्लभ दुर्लभ मनुष्य जन्म एथपै भगवान को भजन करे के चाहो हरि भजन करिया के दुर्लभ जन्म प्राप्त है छे देवता मान पै मते जे दुर्लभ हरि भक्त से दुर्लभ पाए तो एक सत्संग माध्यम रे से सुदुर्लभ दुष्प्राप्य वस्तु प्राप्त है मनुष्य जीवन रो उद्धार हो विशेष के भवसागर उद्धार हो कै करे करो सिंधु भजहुरे मन श्रीलंका
ठाकुर पारिया श्री कृष्ण वसन दावी सोमरे सीता तुम बात परिसने दीन दामी जागिरे विफल से बिन दुष्पण दुर्जन सफल सफल लागे सोचते सीत आतप बात परिसन सीत विश्व दुष रही कहन सो दुख सो रही थी ए भीतर में दिन दामी दिन रात ये दिन उच्चा हमर दिन हमर रात ये प्रकार प्रकृति विपद समुखी होती आध्यात्मिक आदि दिन आदि वस्तु का पवित्र संतुष्टि के हमें सब प्रकार की बात करते इतने कौन कहते हमें जो दुख स्थित रही मध्य हमें कौन दूर जन सफल विफल से दिन हमें सेवा करते कार दान तो सेवा करने पे जगत जगत के ठाकुर सेवा करने हमें खाली कृपण ही थे भगवत सेवा रहा कंजूस से ही थे भगवान को क्या और भी कुछ का भी तेरे को अभिमान तो कम ना होगा इसलिए हमें क्यों ले मानस से जगत रो मानस मानव ते को बोलते मार कर हमें सेवा करते लेकिन मैं चप्पल और सुपल और लाइक रे ये जो टिके टिके खड़ी के सुपर पैस शॉर्ट पैस मैंने भीम पर कसम संबंध स्थापना करते हमारे तो दुर्लभ जीवन का विभिषण करते हम समय को भूतार अपचय करते पर टिके टिके सुख पाया पाए किंतु टीकाकार कहते थे एक मैं जगत को आसने श्री चरण पर वदन कर अरे भाई देखो ये धर्म से पुत्र परिजन इतने की आपसे भर देते ये जो धर्म है ये जन्म है ये जौवन है पुत्र है परिजन आत्म इतने काल विश्वास ने समझ के छाड़ी पड़े रहने को इतना दिन कौन आज लगे का छुईला ये का स्पर्श करना नहीं सब सम्बन्ध से विपर्जय करके जीवन चलमल कमल चलमल कमल अपने प्रकार कमल पुष्प प्रकार चलमल होते जीवन से एक प्रकार पानी फुटका सदृश पानी फुटका जो जीवन समय भी से प्रकार केतने निर्वाहित हो तेणु कहीं सब पार्थ वस्तु को तुम समझ स्थापन कर रोचो जदि भी रही भजन करवा दरकार भजन कमी कर श्रवण कर कीर्तन कर स्मरण कर चरण सेवन कर आत्मसमर्पण पूजा कर अर्जन कर ये प्रकार माध्यम तुम भगवान श्रीकृष्ण को प्रसन्न कर तुम भविष्य को जानते जीवन मूल्य कहते इतने से
निजर कर्तव्य समस्त जागतिक कर्म करिया सत्वे हरिभजन से छाड़ ना से जानती कौन सी जन्म शत्रु फल गोटे मनुष्य जन्म मिली किसी रही प्रारब्ध भोगे कर्म कर्मचक्र ग्रसित हो भल गिफ्ट हूँ भगवान मनुष्य शरीर ये हूँ एकमात्र भोग साक्षात्कार एकमात्र मध्यम से तार पूर्ण फायदा उठे से यूर बुद्धिमान जो मैंने वस्त्र यथार्थता को ठीक यथोपयुक्त व्यवहार कर शरीर जी अंश जब अंशी प्रति धावित है से ठीक मार्गे अंश जब अंशी जो दूरे गला तार रास्ता च्युत खसी पड़े से तार पतन अवसंभवी से दुख पाए दुख तो से भगवान को भगवत चिंतन भगवत भाव रही कर्म कर जीवन में शांति आस कि आम जीवन लाइनच्युत हो भौतिक कर्म गुरुत्व हूँ मना नहीं भौतिक कर्म कर संसार कर्म ही कर्म करवा दरकार कि कर्म भगवत भाव संपूर्ण धर्म पत्र बंद कर दिए आम जब संसार पत्र गमन कर अमृत समाज बुद्धिमान थे समस्त इंद्रिय द्वारा इंद्रिय सेवा करते हाथ में करपरी मन को सी भगवान तर कामना मत भगवत कामना सकती कामना चेतासी नाम कामना थे से कौन कले मथुरा गले वृंदावन मधुबन गले गोटे वर्ष व्यापी सब संकल कर द्वादशी युक्त एकादशी पालन कर एकादशी अच्छी आम कि एकादशी दशमी स्पर्श हो कि एकादशी द्वादशी स्पर्श हो एकादशी पूर्व दशमी तिथि द्वादश द्वादशी जो एकादशी स्पर्श हो द्वादश दिन करा जाए पूर्व विवाह पर बर्णना कर स्मार्त मत स्मार्त मत वैष्णव मत प्रभाव पूर्ण एकादशी जो रोच पर दिन जो स्पर्श होता पर विवाह से बेस शक्ति था फलता बेस वैष्णव करती जहाँ फल भक्ति स्मार्त मध्यम बेल देखिए एकादशी की प्रकार पंजीकार बेटे लोक कौन करते तार नियम तिथि अनुसार गणना कर दशमी स्पर्श हो द्वादशी स्पर्श होते से द्वादशी युक्त आठटा चौबीस एकादशी आठटा अष्ट महाद्वादशी युक्त एकादशी अच्छा बड़ शक्तिशाली से एकादशी पालन करते वर्ष संकल्प सब विशेष भाव जेत मधुबन वृंदावन से पूर्ण हम गोटे वर्ष तक त्रिदिवस उपवास कले पूर्ण होती सरला से पालन कर पालन शब्द कहला एकादशी जो पालन करग कर किसी फलमूल खाइबा शीत दिन किसी सीझा कर खाई पर गोटे समय उचित रखा जाए पंजीकार समय पूर्व अन्न भोजन करवा दरकार निर्माल्य खाइबा दरकार कह से पालन टाक ब्रेक एकादशी फल मिले जो मैंने एकादशी व्रत करूँ पर द्वादशी भितर जब पालन ठीक समय करूना एकादशी फल निष्फल हो फल मिले एत जान पालन सब गुरुत्व दिखती अमरीश महाराज जन बुद्धिमान थे से ठीक पालन अव्यवहित पूर्व प्रस्तुत होती पालन करने समय पहुँचीगले महामान महातपी गोपी सर्वसमर्थ दुर्वासा जी पहुँची गले दुर्वासा भगवान की इच्छा बहुत लीला देना दुर्वासा ये व्यतीस्त है अंग्रेज जी कहीं बड़ महात्मा आजार कर्तव्य अभ्यर्थना कर सेवार लगे सी कहे मुझे जाऊँ स्नान स्नान कर
स्नान करिबार जमुना बिसि दुबासाजी से जानी सुनी स्नान करछन्ती वायत्री करछन्ती तांकर समय ए पारण समय घड़ी घड़ी रहिछि एमिति त्रिशम अवस्था पहुँचिले मैं घड़ीसंधि मंत्र कौन करिए जदि पारण करिदिंते किसी खाद्य भक्षण करिदिंते ताहले दुर्वासाजी प्रति अपराध हो अवमान हम कहीं गृह को आगत साधु सत महात्मा अनादर जब करपराध हुए ते साधारण थे साधारण व्यक्ति तो दुर्वासाजी जदि पारण न करेंगे दीर्घ दिन से संकल्प कर एकादशी पत्र निष्फल सभासद मान पचारे ब्राह्मण देवता साधु सन्त कि महात्मा मान समस्त परामर्श क्रमे से मत ने निजे विचार कले शास्त्र सिद्धांत अनुसार यह निष्कर्ष बाहर से कहे अरे महाराज जल जल भक्षण भी जल पान भी जलटा गोटे खाद्य जलटा गोटे पानी तेनाली आप जल काम कर पान ये तो ना ठीक जल भी बड़े खाद्य जल ही जीव जल ही पानी तेणु से कौन कले भगवान को चरणामृत पान कले चरणामृत भी पाई समय दुर्वासी जानते से जान ले मत न दे ये खाई से भगवान के आस दुर्वास ना शुणी गल समे प्राय जान नार महत्व के दुर्वास ना शुणला मत सब जान ए संसार में जब किए प्रभाव रागे दुर्वास दुर्वास प्रधान क्षण से प्रधान तीन मिला पूरा आसी अवश्य रूप देखी भावे ढाई दुर्वास पूरा फटकार कहले तुम्हें निजक बहुत बड़ मन कर राजा है राजा सर्वदेवमय शरीर देवी संपद अधिकारी हवा तो देवी संपद गुण रही तुम पास प्रतिभा महाराज बदे काल प्रभाव होते एम जगत रही कौन मत लोक कौन मानव नए कली जुग में जहाँ से घर को अतिथि अभ्याहत साधु सन्त आसान अनादर कर निजी भक्षण कर प्रधान करेंगे जितने से प्रधान के कृत्या राक्षस बाहर कर जटार राक्षस राक्षस स्वरूप कृत्य सब देवता आदेश कर तुम जाओ भस्म तृतीय राक्षस ज्वाला पिंड आसे अमृत महाराज पाक धावित धाम अमृत ठीक भय ना अविचलित भाव निर्भीक देखुन साक्षात मृत्यु अच्छे किस समय से भस्मी पांच तथा से निर्भीक भाव पूर्ण विश्वास अच्छी भगवान जहाँ करेंगे ठीक करेंगे जदि दुर्वासा जी अभिशाप द्वारा मोर जदि मृत्यु अच्छी लेखा अच्छे विधि जी भगवान रक्षा करेंगे चाहेंगे रक्षा करें ये भगवान को व्रत आगे भगवान को व्रत हो संकल्प अच्छे फिर भी जदि किए खुला हृदय समागत हे गोविंद तमें मोर ठीक हे प्रभु तमें मोर तमर एक प्रकार संपूर्ण शरणागति दिया जाए गोविंद पारे खुला हृदय कौन सरलता नहीं कपटता नहीं किसी अभिमान दम्भ अहंकार स्वार्थ किसी अभिसंधि उद्देश्य न रखे जो निर्मल भाव सिद्धांत कारण जो ठाकुर जी भाई शरणागत हे प्रभु बस तमें मार किसी दरकार भगवान कहते से प्रकार भक्त को मुझे सब रक्षा करे अभयं ददामि तस्मै एतत् व्रतं मम सकृतेव प्रपन्नै तस्तावस्मि जानसते सकृते प्रपन्नस्मि जो मैं थरे मात्र मुखार शरणागत हुए कहीं हे प्रभु मु आज ठीक तुम पास मो प्रकेश
दावी करें एक प्रकार भगवान कहते एक प्रकार भक्त को सब रक्षा क्या मोर व्रत भी कह बर्तमान दुर्वासा प्रेत तृतीय नंबर राकेश अमरीश सदृश भक्त को मारिया भगवान प्रशांत सुदर्शन चक्र निजुक्ति करते सुदर्शन चक्र भाव में बोध आज ठीक समय मिल आज कार्य पश्चात सुदर्शन चक्र प्रकट हेले तृतीय राकेश प्रजाड़ी थे सुदर्शन समुद्र कौन ईश्वर पार्श्वपथ मत हार शंकर जी बहुत बड़ योद्धा ब्रह्मांड आकर योद्धा के नाम भोले बाबा को काशी नरेश के नाम से इतनी अभिनंदन करें काशी नरेश जन के लिए से बहुत सेवा करें बहुत उपासना करें बोले गुहरिया बोले उपासना करें शंकर बाबा पर पुष्कर किसी कौन मांग सुमार उसके मांग को से मारूं मत एक प्रकार शक्ति दिखते मुझे श्रीकृष्ण द्वारका द्वारका प्रभु चढ़ो करते श्रीकृष्ण युद्ध करे ये तो भक्त आचरण तो शंकर बाबा भोले बाबा बोले ठीक अच्छे तू चाल तो पचरे अच्छे विचार कर से बोल रहा कौन हो से कौन बोल रहा हूँ जब विचार ही कर अरे अरे मुंह अच्छे तू चाल से चाल युद्ध करे पहले पचरे शंकर बाबा जाते ठाकुर जी देखते ये बौद्ध पागल है शंकर बड़े पागल है क्या पागल माने जगत पागल नहीं कृष्ण प्रेम पागल कृष्ण प्रेम सब अर्ध उन्मीलन अर्ध उन्मीलन नेता समाधि स्वरूप से सब चिंतन से स्वरूप चिंतन ठाकुर से शाम सुंदर चिंतन था आनंद मिले समाधि से आम जाए विजय मिलेगा डिस्टर्ब कर ध्यान मिले ना ने जल्दी खाली कर शांति ध्यान कई भजन चमत्कार जी प्रकृति भजन करते जो मैंने स्टूडेंट छात्र था परीक्षा सनी करके मनन करते से किसी कह कहते पड़ोसी जी कौन स्कॉलर प्रति जब टाँग कहते जी भिका के जीव बाबा बाबू कह टाइम से मन टाइम से पूरा ठाकुर जी शंकर भगवान सब बहुत चिंतन था ब्रह्मस्थ से किए कौन मांगू जो विचार कर भस्मास अवस्था देख सब प्रत्येक क्षेत्र से एक प्रकार कर ठाकुर का रक्षा कर बेसि निशा पागल से ठाकुर सुदर्शन पठे सुदर्शन आसला काशी का पूरा जान लगे से काशी नरेश को जान लग काशी पूरा वाराणसी काशी पूरा जली रहा पूरा पाउस ही रहा शेष में सुदर्शन से संकल नहीं शंकर जी को बुढ़े हुए शंकर जी पाशुपत पाशुपत कौन सुदर्शन पागल किसी काम कर तापर शंकर जी दौड़े कमंडल धोरी दौड़ बाबा तो दौड़ से बुद्धि आसा अरे काश तो युद्ध सुदर्शन चक्र बोधे से बुद्धि तृतीय ना स्मृत श्रीकृष्ण से युद्ध कर भगवान दौड़े से ठाकुर जी कहे रक्षमान पाइमा प्रभु बोले बार बार भूल कर ठाकुर जी जानते पागल कृष्ण मोर प्रेम पागल ब्रह्मा भूल कर भगवान क्षमा करना शंकर जी जिते बार बार भूल कर क्षमा बुझे क्या ये श्रीकृष्ण को प्रेम रे मस्त है भगवत चिंतन थी जब किसी के भूल करे से भूल को भगवान आसने सजाया कि भगवत चिंतन न कर प्रकृत प्रेम न संबंध न थे ठाकुर जी सहित जदि किसी भूल भी करूचे तार परिणाम होंगे शंकर जी कहले कहले प्रभु बड़ भूल होगा कहीं कर शुणी ना जो कौन मांगुच तुमको ये शुणी मत विचार कर आते थे कर रही गुड़ मत घर टा तो जब दे आस्थान से शंकर जी को स्थान देने एक कान भुवनेश्वर जो गुप्त काशी कहु लिंगराज प्रकट हो
कृष्ण प्रेमी सुदर्शन देवता रक्षा करते अंबरीश माँ रक्षा कर दुर्वासा शंकर जी गुड़ी दुर्वासा कथा समझे दुर्वासा दौड़े से जटा उपड़ जटा उपड़ी सरगला जटा चांदा हो गए किसी काम कला तपस्या काम फेल मारा सुदर्शन भाई कौन काम कर भगवान अस्त्र पकड़ किसी जाके रखे सही मात से कह रखे भरी रखे मारे के भगवान जो रखे ब्रह्माजी देखे सुदर्शन रक्षा कर ब्रह्मा जी जल्दी जाओ ब्रह्म लोग जोड़ी आप ब्रह्म लोग जोड़ी सुदर्शन ठाकुर सर्वसमर्थ थी देखो ब्रह्म लोक शिव लोक गोलोक दुर्वास साधन न प्रवेश कर ठाकुर जी तो प्रणाम कले बहुत अन्य विनय ठाकुर जी कहले हे दुर्वास तुम्हें जोगजर मसीद विचार करते संवरण कर वैष्णव से अपराध कर सुदर्शन चक्र आप हाँ सुदर्शन चक्र मोर शक्ति मान से शक्ति कि आदेश दे रक्षा करने ड्यूटी से कर स्वतंत्र महाराज आप सक्रिय कर स्वतंत्र सत्य शास्त्र वेद मैं स्वतंत्र उपायित कर भक्त पाखे अहमत्तपराधीन हि स्वतंत्र साधु विकसि भक्त जनप्रिय कह दुर्वासा जी मु स्वतंत्र भक्त पाखे पराधीन अहम भक्त पराधीन मो भक्त पाखे पराधीन ये निश्चित अस्वतंत्र मु स्वतंत्र नुहे मैं ठाकुर जी भाषा बाणी अर्थ देख जहाँ को इच्छा सब किसी चलती सूर्य चंद्र ग्रह नक्षत्र ज्योतिष कहती सब किसी परिचालित होती जहाँ को इशारा दे से कहते जो भक्त इशारा चाहते भक्त मत बस बस उठे कहने साध्वी ग्रस्त हो गए भक्त मुक्त जन साधु मान को प्रदर्शित कर दीजिए बस से मान को हृदय भक्त जन पानी मर प्रिय देखो जी सर्वसत्यागरी मो पा सब छाड़ा मोर कहीं घर द्वार जमी बाड़ी चाकरी आत्मीय स्वजन परिजन सब त्याग मोर शरणागत हो तमें कह मो कर्तव्य कर्म को रक्षा करग कर तुम तक विद्वान ना जे दार गार पुत्रात्म प्राण दीतम परम जे दार गार पुत्रात्म प्राण दीत एवं परम प्राण धन स्त्री पुत्र परिवार आत्मीय स्वजन सब जे से त्याग कौन पे मोर शरणागत मोर शरणागत संसार मर्त लोक मान प्रकाश प्रकाशित
ଏଥିପାଇଁ ଗୋପୀମାନେ ଯେତେ ସର୍ବସ୍ୱ ତ୍ୟାଗ କରି ଚାଲିଲେ ପ୍ରେରଣା ଭିତରେ ହେଇଛି ନା ସବୁ ଛାଡ଼ି ଆସିଗଲେ ଠାକୁରଜୀ ବେଣୁନାଥ କରୁଛନ୍ତି ଏମାନେ ସବୁ ଦଉଛନ୍ତି ଗୋପୀମାନେ ଆରେ ଚୋର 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 ବୋଲି ଦଉଛନ୍ତି ସବୁ ଗୋପୀମାନେ ଆମେ ରାତ୍ରିକି ଚୋର ଉତ୍ତରଣ କରିବୁ ଆଖି ବନ୍ଦ କରି ସବୁ ଆମେ ଘରୁ ପଦ ବାହାରିବା ସବୁ ଦୌଡ଼ିବା ସେ ଅରିଜିନାଲ ଚୋର ବି ଆମ ସାଥିରେ ଦୌଡ଼ୁ ଆମେ ଜାଣିପାରିବା ଏମିତି ବେଳେ ରହିଯାଏ ଏମାନେ ସବୁ ଦୌଡ଼ୁଛନ୍ତି ଚୋର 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 ସବୁ ଦୌଡ଼ୁଛନ୍ତି ଦୌଡ଼ିବା ସମୟରେ ତାକୁ ଆକଟ କରାଯାଇଛି ଅଟକୁ ନାହାନ୍ତି ତାଙ୍କ ସାଇଡ଼ରେ ପଖାବାଟେ କିଏ କିଏ ଦୌଡ଼ିକି ପଳାଉଛନ୍ତି ମାନେ ଏଇଟା ବି ଜଣ ପୃଷ୍ଟ ପ୍ରେମରେ ପୁରା ପାଗଳ ହନୁମାନ ଯେମିତି ନିର୍ଝରିଣୀ।